We are doing the revision of chapter Nationalism in India. In this, you have read about First World War, then about Satyagraha movement, Jallianwala Bagh incident, and then non-cooperation movement, non-cooperation Khilafat movement, and how this movement got joined by the people of different social groups. So you have read about movement in towns. कैसे मद्रास में स्प्रेड नहीं हुई थी, बाकी टाउन्स में ये कैसे स्प्रेड हुई, वो पीपल पार्टिसिपेटेड एंड हाउ इट स्लोड डाउन. नेक्स्ट यू हैव रेड अबाउट मूवमेंट इन कंट्री साइड, जहाँ पे आपने पापा रामचंद्र सन्यासी के बारे में पढ़ा, तालुकदास. देन यू हैव रेड अबाउट मूवमेंट इन ट्राइबल एरियाज, अलूरी सीताराम राजू के बारे में आपने पढ़ा, फॉरेस्ट एरियाज के लोग. नाउ टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद movement in plantation area. So how this movement joined by the people of plantation area? As you have read, people of countryside jo the, for them swaraj mean to get freedom from talukdars. Aur jo tribals the, unke liye swaraj ka meaning kya tha? To collect forest produce. Now for the people of plantation area, swaraj mean, ab inke liye swaraj ka meaning kya tha? To move freely in plantation areas. As these people were not allowed to move freely in plantation areas. These people, जो plantation areas में work करते थे ना, they were not allowed to go back their homes. Their living, working conditions were very poor in plantation areas. They were enclosed there. And British did not allow them to go back their homes. So these people, they wanted to go back their homes. क्योंकि इनकी कंडीशंस बहुत पुअर थी लिविंग एंड वर्किंग. इन 1859, हियर यू हैव टू लर्न वन थिंग, इन 1859 आपने कहना है कि एक्ट पास किया था ब्रिटिश ने, इन लैंड इमिग्रेशन एक्ट. इन 1859 इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट, इमिग्रेशन एक्ट वाज पास्ड बाय ब्रिटिश in 1859. By this act, these people were not allowed to go back their homes. And now these people wanted to go back their homes during the period of non-cooperation movement. As rumors spread in plantation areas that Gandhi Raj is coming and everyone would be given a land in his village. तो नॉन कॉपरेशन के दिनों में ना, वहां पे एक ह्यूमर स्प्रेड हुई थी प्लांटेशन एरियाज में कि गांधी राज आ रहा है, सबको अपने अपने विलेज में लैंड मिलने वाली है. तो दैट्स व्हाई नाउ दीज पीपल, दोज हु आर वर्किंग इन प्लांटेशन एरियाज, नाउ दे वांटेड टू गो बैक देयर होम्स बट दे वर नॉट अलाउड. व्हेन एवर दे ट्राइड, दे वर गिवन स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स बाय द British, or they were killed by the British. So this is about movement in plantation area. Here you have to learn Inland Emigration Act. Uska year ye aapko batana chahiye. What do you mean by this act? By this act, people of plantation areas were not allowed to move freely. They were not allowed to go back their homes. They were enclosed in plantation areas. So non-cooperation ke dino mein kya spread hui thi wahan pe? Rumor. Us rumor mein kya kaha gaya tha ki Gandhi Raj aa raha hai. And everyone would be given a land in his village. So now these people wanted to go back their homes, but they were not allowed by the British as they were given strict punishments. Now is it clear? Movement in plantation area. So you have done all, or people participated in this movement, or people of different social groups joined non-cooperation, Khilafat movement, movement in towns, movement in countryside, movement in tribal areas, movement in plantation areas. Next, withdrawal of non-cooperation movement. अब ये movement गांधी जी ने call back की. Why this movement was called back by महात्मा गांधी? क्यों वापस ली, कब ली? तो ये question है, ठीक है? और ये map से linked भी question है. Locate the place where गांधी जी called back the non-cooperation movement. तो आपको वो place locate करनी है. और यहां पे प्लेस है चोरी चोरा, चोरी चोरा.
village in Uttar Pradesh. Chori Chura village in Uttar Pradesh. You have to learn withdrawal of non-cooperation movement, February 1922. Fifth of February वैसे. Launch कब हुई थी? January 1921. It means सिर्फ एक साल. January 1921 में movement launch हुई. Feb के beginning में ही in 1922 this movement was called back by Gandhi ji. What happened? Why he called back this movement? तुम कहेंगे violent incident took place at Chori Chura village in Uttar Pradesh. Violent incident हुआ था कहाँ पे? Chori Chura में. Chori Chura village in Uttar Pradesh. Learn it because you have to locate this place in map also. तो अगर आपको ये पूछा जाए कि वो place locate करो जहाँ पे non cooperation movement call back की थी या withdraw की थी महात्मा गांधी ने, तो that place is Chori Chura. उत्तर प्रदेश में आप लोकेट करोगे इस विलेज को. तो आप बताओगे कि वायलेंट इंसिडेंट अकर्ड एट Chori Chura विलेज इन उत्तर प्रदेश. हियर पीपल टर्न्ड वायलेंट एंड दे अटैक्ड द पुलिस स्टेशन, सेट इट ऑन फायर. 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ. हियर भी देखो और मैन भी देखो. 22 पुलिसमैन. हियर भी 22 है, पुलिसमैन भी 22. तो 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ इन दिस इंसिडेंट. तो गांधी जी वाज शॉक्ड ड्यू टू दिस. दो दे वर ब्रिटिश, मरने वाले पुलिसमैन मोस्टली ब्रिटिश थे, बट गांधी जी वाज शॉक्ड ड्यू टू दिस बिकॉज ही वाज अगेंस्ट वायलेंस. ही वाज नॉट इन द फेवर ऑफ वायलेंस, ही बिलीव्ड इन नॉन वायलेंस. So due to this reason, due to this violent incident, he called back his movement. उन्होंने अपनी movement वापस ली क्योंकि लोग violent हो रहे थे. तो गांधी जी ने अपनी movement 1922 में फेब month में withdraw कर ली. Was it clear? Called back the withdrawal of non-cooperation movement. This movement was called back by Mahatma Gandhi in February 1922. क्यों? बिकॉज वायलेंट इंसिडेंट अकर्ड एट Chori Chura विलेज इन उत्तर प्रदेश. यहाँ पे क्या हुआ था? लोग जो थे, पीपल टर्न्ड वायलेंट एंड दे अटैक्ड द पुलिस स्टेशन एंड सेट इट ऑन फायर. तो 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ. गांधी जी वाज अगेंस्ट दिस बिकॉज ही डिड नॉट बिलीव इन वायलेंस, he believed in non violence. So due to this reason he called back non cooperation movement. Non cooperation ab khilafat ikatthi thi to unhone is movement ko without consulting Muslims who were the active participants, because Shaukat Ali took the round of whole of India with Mahatma Gandhi to encourage the people to join this movement. To Gandhi ji ne is movement ko wapas le liya. In 1922, this created the feelings of alienation among Muslims. जब आप करोगे ना कि Muslims क्यों अलग होना चाहते थे, तो आप ये भी एक reason बताओगे कि non-cooperation में तो वो active participant थे, but अगली movement जो civil disobedience थी ना, उसमें Muslims नहीं आए. Reason behind that कि this जो non-cooperation movement थी ना, इसमें वो active participant थे, but why calling back this movement? Gandhi ji did not consult with Ali brothers and called back this movement. So due to this yahan aap keh sakte ho, this created the feelings of alienation among Muslims. To kahin na kahin unko lagta tha ki Congress unke liye nahi hai, to isi se unke man mein alag rehne ki, akele pan ki feelings aani shuru ho chuki thi. Wo Congress se apne aap ko separate mante the ab kahin na kahin. Tabhi wo civil disobedience movement mein aaye bhi nahi. To ye movement ab wapas ho gayi. अब आपको इसका ईयर प्लस हाउ मेनी पुलिसमैन लॉस्ट योर लाइफ, आपको प्लेस ये सब पता होनी चाहिए कि कहाँ पे वापस ली, बिकॉज मैप के लिए आपको आनी चाहिए. प्लांटेशन एरिया में इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट प्लस उसका ईयर. तो र्यूमर गांधी राज इज कमिंग, एवरीवन वुड बी गिवन लैंड इन हिज विलेज.
तो लोग कहाँ जाना चाहते थे? घरों में, बट दे वर नॉट अलाउड, दे वर गिवन स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स बाय द ब्रिटिश। तो अब ये दोनों आई थिंक टॉपिक, बोथ द टॉपिक्स आर क्लियर। नेक्स्ट, अब 1922 की हम बात कर रहे हैं, तो 1922 में ही स्वराज पार्टी बनी। लो, इन 1922 स्वराज पार्टी वाज फॉर्म्ड बाय सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू, पंडित नेहरू के फादर मोतीलाल नेहरू। स्वराज का मीनिंग, स्व का मीनिंग सेल्फ, स्व मीन्स सेल्फ एंड राज मीन्स रूल, सेल्फ रूल। सो राज मीन्स सेल्फ रूल, अपना राज। तो स्वराज पार्टी वास, बच्चों बच्चे लिखा थे इंडिपेंडेंस, आपने लिखना है सेल्फ रूल, स्वराज सेल्फ रूल। तो स्वराज पार्टी वास फॉर्मड इन 1922 में ही सिविल डिस वापस हुई है, सॉरी नॉन कॉपरेशन वापस हुई है, एंड 1922 में ही स्वराज पार्टी वास फॉर्मड। इट वॉज फॉर्म्ड बाय, अब किन्होंने बनाई? सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू। एज यू नो कि आपको 2-2 मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं, तो उसमें ये बड़े आराम से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो फॉर्म स्वराज पार्टी एंड वाई। तो आपने कहना है स्वराज पार्टी वॉज फॉर्म बाय सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू इन 1922। तो बिकॉज, अब क्यों बनी? सम ऑफ द कांग्रेस लीडर्स नो फेड अप विद द मूवमेंट्स ऑफ महात्मा गांधी, नो दे वॉन्टेड टू टेक पार्ट इन इलेक्शंस, दे वर ऑन द व्यू दैट बाई टेकिंग पार्ट इन इलेक्शंस दे वुड कम इन पावर एंड वुड फोर्स ब्रिटिश टू इंट्रोड्यूस सम रिफॉर्म्स। अब कांग्रेस लीडर्स जो थे ना, वो गांधी जी की मूवमेंट में पार्ट नहीं लेना चाहते थे, क्योंकि सत्याग्रह लॉन्च हुई वापस हुई, नॉन कॉपरेशन लॉन्च हुई वापस हुई। तो कांग्रेस लीडर्स को कहीं ना कहीं लगता था कि अगर वो ब्रिटिश इलेक्शंस में पार्ट लेंगे, अब वो इलेक्शंस में पार्ट लेना चाहते थे, क्योंकि यहाँ पे तो वो बाइकॉट करते थे इलेक्शंस का। अब इन्होंने, सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू ने डिसीजन लिया दैट दे वुड टेक पार्ट इन इलेक्शंस, कि वो इलेक्शंस में पार्ट लेंगे एंड फोर्स द ब्रिटिश टू इंट्रोड्यूस सम रिफॉर्म्स। तो इस वजह से अब वो गांधी जी की मूवमेंट में नहीं जाना चाहते थे। बट स्टिल सम यंग लीडर्स लाइक सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, दे वर विद महात्मा गांधी। नो डाउट, नो आप कहोगे कि डाउट के फादर जो है मोतीलाल नेहरू नहीं पार्ट लेना चाहते थे गांधी जी की मूवमेंट्स में, बट बेटा पंडित नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, ही वॉज स्टिल विद महात्मा गांधी। तो स्वराज पार्टी किन्होंने बनाई? सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू। स्वराज मीन्स सेल्फ रूल। इट वॉज फॉर्म्ड इन 1922। इट वॉज फॉर्म्ड बिकॉज सम ऑफ द कांग्रेस लीडर्स नो दे डिडंट वॉन्ट टू टेक पार्ट इन द मूवमेंट्स ऑफ महात्मा गांधी, दे वॉन्टेड टू टेक पार्ट इन इलेक्शंस, दे वर ऑन द व्यू that by taking part in elections they would come in power and force the British to introduce some reforms in Indian administration. But still some young leaders like Pandit Nehru and Subhash Chandra Bose abhi bhi Mahatma Gandhi ke saath the. So this is about Swaraj Party. Ab aapki book mein seedha yahan pe aa jata hai Simon Commission. साइमन कमीशन, इट वॉज फॉर्म्ड इन 1927 बाय टोरी गवर्नमेंट। 1927 में बना, टोरी गवर्नमेंट ने बनाया, टोरी गवर्नमेंट इन इंग्लैंड। इट वॉज फॉर्म्ड इन 1927 बाय टोरी गवर्नमेंट इन इंग्लैंड। अंडर किसके अंडर बना? सर जॉन साइमन के अंडर, उन्हीं के नाम से कमीशन बना था। इट वॉज फॉर्म्ड एंड कब बना? 1927 इंग्लैंड में बना था। बाय किसने बनाया? टोरी, टी ओ आर वाई, टोरी गवर्नमेंट। किसके अंडर बनाया? सर जॉन साइमन। तो दिस कमीशन केम टू इंडिया to introduce some reforms in Indian administration. ये कमीशन इंडिया की एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ रिफॉर्म्स करने आया था।
So it had 7 representatives and they all were British. तो इंडियन से ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि जितने भी रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो सारे ब्रिटिश, एक भी इंडियन रिप्रेजेंटेटिव नहीं है इसमें. तो दे डिसाइडेड टू बायकॉट दिस कमीशन. उन्होंने कहा जब भी इंडिया आएगा वी वुड बायकॉट दिस कमीशन. अब ये कमीशन 30 अक्टूबर, आप बताओ कि 1928 को लाहौर पहुंचा. 30 अक्टूबर 1928 कहां पहुंचा? लाहौर. दिस कमीशन रीच्ड लाहौर ऑन 30 अक्टूबर 1928. लिसन अगेन, साइमन कमीशन, इट वाज फॉर्मड इन 1927 बाय टोरी गवर्नमेंट अंडर सर जॉन साइमन इन इंग्लैंड. बना इंग्लैंड में. दिस कमीशन वाज फॉर्मड, क्यों बना था ये कमीशन? टू मेक सम चेंजेस, टू इंट्रोड्यूस सम रिफॉर्म्स इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस करना चाहते थे. तो दिस कमीशन हैड 7 रिप्रेजेंटेटिव्स एंड दे ऑल वर ब्रिटिश. दिस वॉज नॉट टॉलरेटेड बाय इंडियंस. एंड उन्होंने पहले से ही डिसीजन ले लिया था कि जब भी ये कमीशन इंडिया आएगा दे वुड बाइकॉट इट. वो इसका बाइकॉट करेंगे. अब ये कमीशन 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर पहुंचा. तो यहाँ पे पीपल बाइकॉटेड दिस कमीशन अंडर द लीडरशिप ऑफ लाला लाजपत राय. लाला लाजपत राय की लीडरशिप में लोगों ने लाहौर में इस कमीशन का बाइकॉट किया. अब बाइकॉट कैसे किया? दे ग्रीटेड इट विद ब्लैक फ्लैग्स. अब काले झंडों से किसी का स्वागत तो होता नहीं है. दे ग्रीटेड इट विद ब्लैक फ्लैग्स एंड विद द स्लोगन्स साइमन गो बैक. तो उन्होंने ब्लैक फ्लैग्स के साथ इसको वेलकम किया एंड साथ में स्लोगन्स लगाए साइमन गो बैक. तो ब्रिटिश जो थे वो भड़क गए. ब्रिटिश डिड लाठी चार्ज ऑन इंडियंस. तो लाला लाजपत राय ही वॉज बिटरली बीटन बाय ब्रिटिश विद लाठीज एंड ड्यू टू इंजरीज ही डाइड ऑन 17th नवंबर 1928. लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी 17th नवंबर 1928 को. साइमन कमीशन ब्रिटेन में बना था 1927. टोरी गवर्नमेंट ने बनाया अंडर सर जॉन साइमन. ये कमीशन क्यों बना? टू मेक सम चेंजेस इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. तो लोगों को एक हिसाब से वो इंडिया के लोगों को, ब्रिटिश जो थे ना, वो उनको था कि कहीं लोग भड़क ना जाए. तो वो कुछ ना कुछ ऐसे करते रहते थे कि हम चेंजेस करेंगे, हम रिफॉर्म्स करने आ रहे हैं. क्योंकि आपको पता है कि ये कांग्रेस हमेशा रिफॉर्म्स पहले मांगते थे, हमारे लीडर्स ही रिफॉर्म्स मांगते थे. तो वो इंडियंस को चुप कराने के लिए कि कल को प्रोटेस्ट ना करें, वो ऐसे ही करते थे कि हम कमीशन भेज रहे हैं, रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस होंगे. तो उन्होंने कमीशन भेजना था इंडिया में टू मेक सम चेंजेस इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन. अब इस कमीशन में 7 रिप्रेजेंटेटिव्स थे एंड दे ऑल वर ब्रिटिश. तो लीडर कौन था? सर जॉन साइमन. जब इंडियंस ने कहा कि हम जब भी आएगा ना कमीशन, हम इसका बाइकॉट करेंगे क्योंकि इसमें एक भी इंडियन रिप्रेजेंटेटिव नहीं है. तो ये कमीशन लाहौर का पहुंचा 30 अक्टूबर 1928. तो यहाँ पे लोगों ने लाला लाजपत राय की लीडरशिप में इस कमीशन का बाइकॉट किया. इसे दिस कमीशन वॉज ग्रेटेड विद ब्लैक फ्लैग्स एंड विद द स्लोगन साइमन गो बैक. तो ब्रिटिश ने लाठी चार्ज किया, डिड लाठी चार्ज ऑन इंडियंस. लाला लाजपत राय को बहुत ज्यादा बिटरली उन्होंने मारा लाठियों से. तो लाला लाजपत राय डाइड ड्यू टू इंजरीज ऑन 17th नवंबर 1928. उनकी डेथ हुई थी ओनली बिकॉज ऑफ लाठी चार्ज दैट वॉज डन बाय ब्रिटिश. तो अब ब्रिटिश को थोड़ा सा कहीं से डर लगा कि एक नेशनलिस्ट लीडर की डेथ हुई है. नो डाउट ब्रिटिश ने बहाना बनाया तब के ड्यू टू हार्ट अटैक डेथ हुई है, जबकि वो लाठियों से हुई थी, इंजरीज से हुई थी. तो लाला लाजपत राय की डेथ से ब्रिटिश को लगा कि कहीं ना कहीं इंडियंस भड़क जाएंगे, प्रोटेस्ट करेंगे बिकॉज एक नेशनलिस्ट लीडर की डेथ हुई थी. तो देन साइमन कमीशन तो फेल हुआ ना, क्योंकि इंडिया में वायलेंस हो गई थी. तब गवर्नर जनरल कौन था इंडिया का? लॉर्ड इरविन.
He was the Governor General of India in those days when Simon Commission came to India. Lord Irwin was the Governor General of India. तो लॉर्ड इरविन ने ना एक चलाकी की, उसको था कि इंडियंस भड़क जाएंगे, दैट्स व्हाई. अब उसने क्या किया, ही डिक्लेयर्ड डोमिनियन स्टेटस फॉर इंडिया. डोमिनियन स्टेटस मींस 50% रूल, इंटीरियर पार्ट आप ले लो, आउटर पार्ट हमें दे दो. यही कांग्रेस मांगती थी ना कि हमें प्रोविंसेस में पावरफुल बनाओ. तो लॉर्ड इरविन ने डोमिनियन स्टेटस डिक्लेयर कर दिया फॉर इंडिया, इंडियंस कम से कम शांत बैठे रहे. एंड साथ में उसने कहा, फॉर द चेंजेस साइमन केम टू इंडिया, ब्रिटिश वुड इंट्रोड्यूस दोज चेंजेस इन द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस दैट वुड बी हेल्ड इन लंदन. तो ये लॉर्ड इरविन ने डिक्लेयर किया. फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसने क्या डिक्लेयर किया, डोमिनियन स्टेटस फॉर इंडिया. साथ में उसने कहा कि जो चेंजेस साइमन करने आया था ना इंडिया में, वो चेंजेस तो हुए ही नहीं थे. तो उसने कहा ब्रिटिश वुड इंट्रोड्यूस, ब्रिटिश वो चेंजेस करेंगे. कहाँ पे करेंगे, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, और वो कहाँ पे होगी, लंदन में. तो ही आस्क्ड कांग्रेस टू अटेंड द राउंड टेबल, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस. उसने कहा कॉन्फ्रेंस अटेंड करो, हम वहां पे चेंजेस कर देंगे, ताकि इंडियंस भड़के ना लाला लाजपत राय की डेथ के कारण. यहाँ पे लाला लाजपत राय की डेथ हुई. लॉर्ड इरविन वाज द गवर्नर जनरल व्हेन साइमन केम टू इंडिया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया. तो ही डिक्लेयर्ड, लॉर्ड इरविन ही डिक्लेयर्ड डोमिनियन स्टेटस फॉर इंडिया, एंड ही आल्सो डिक्लेयर्ड दैट फॉर चेंजेस साइमन केम टू इंडिया, ब्रिटिश वुड इंट्रोड्यूस दोज चेंजेस इन फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस दैट वुड बी हेल्ड इन लंदन. एंड ही आस्क्ड कांग्रेस टू अटेंड दैट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस. तो इस वजह से उसको लगा कि कहीं इंडियंस अब शांत बैठे रहेंगे, क्योंकि वो तो रिफॉर्म्स मांग रहे हैं, तो हम रिफॉर्म्स करेंगे, कहाँ पे करेंगे, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में. और कांग्रेस को कह दिया कि आप उस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करो. अब कांग्रेस ने अपना एक सेशन रखा था लाहौर में दिसंबर 1929, लाहौर सेशन. पेपर में मैप में पूछते होते हैं 1929 का सेशन कहाँ पे हुआ, देन यू हैव टू लुक. इस पर शायद लाहौर आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है. तो दिसंबर 1929 का मैप में नहीं है, वैसे टॉपिक नहीं, मैप. तो दिसंबर 1929 में कांग्रेस ने अपना एक सेशन रखा लाहौर में. अब क्योंकि लॉर्ड इरविन ने फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की डिक्लेरेशन की, अब कांग्रेस ने दिसंबर 1929 में कांग्रेस सेशन रखा लाहौर में. अब इस सेशन के लीडर जो थे ना, इसकी लीडरशिप में सेशन कॉल किया गया पंडित जवाहरलाल नेहरू. दिस सेशन वॉज हेल्ड अंडर द लीडरशिप ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू. अब इस सेशन की फोर प्रोविजंस थी, यू हैव टू लर्न ऑल द प्रोविजंस. पेपर में प्रोविजंस ही कई बार पूछ लेते होते हैं, राइट द प्रोविजंस ऑफ द लाहौर सेशन. तो आपको चारों प्रोविजंस आनी चाहिए. लिसन अगेन, लॉर्ड इरविन ने फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस डिक्लेयर की, उसने कहा कि वो लंदन में होगी. कांग्रेस को कहा टू अटेंड दैट कॉन्फ्रेंस. इधर कांग्रेस ने क्या रखा, अपना सेशन कहाँ पे रखा, लाहौर में. दिसंबर 1929 में कांग्रेस का एक सेशन था लाहौर में अंडर द लीडरशिप ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू. दिस सेशन हैड फोर प्रोविजंस. अब वो फोर प्रोविजंस कौन सी थी, नो लिसन केयरफुली. फर्स्ट ऑफ ऑल तो इन्होंने यहाँ पे कहा कि 26 जनवरी 1930 वुड बी सेलिब्रेटेड एज इंडिपेंडेंस डे इन द होल ऑफ इंडिया. इन्होंने कहा कि 26 जनवरी जो है ना, दैट वुड बी सेलिब्रेटेड एज इंडिपेंडेंस डे इन द होल ऑफ इंडिया. तभी वो 26 जनवरी हमारी रिपब्लिक डे बन गई ना, क्योंकि इंडिया तो 26 जनवरी को फ्री हुआ ही नहीं. नो डाउट इन्होंने कोशिश की, एफर्ट्स किए, बट नहीं हुआ फ्री. तो डिक्लेयर किया कि 26 जनवरी 1930 को हम आजादी लेके रहेंगे. नहीं हुई थी पूरी बात, बट
उनकी प्लेज तो थी ना पंडित नेहरू की, बाद में इसी को ऑनर किया, रिपब्लिक डे बनाया। तो आप कहोगे पंडित नेहरू प्लेज्ड, कसम ली थी। 26 जनवरी 1930 वुड बी सेलिब्रेटेड एज इंडिपेंडेंस डे इन द होल ऑफ इंडिया। एक तो ये, फिर आप बताओगे सेकंड पॉइंट में कि कांग्रेस वुड बायकॉट द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस दैट वाज डिक्लेयर्ड बाय लॉर्ड इरविन। इन्होंने कहा हम नहीं अटेंड करेंगे, हम बायकॉट करेंगे उसका, जो कि लॉर्ड इरविन ने डिक्लेयर किया हम लंदन नहीं जाएंगे। तो ये उनकी सेकंड प्रोविजन थी कि कांग्रेस वुड बायकॉट, क्या बायकॉट करेंगे, कांग्रेस वुड बायकॉट द सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस डिक्लेयर्ड बाय लॉर्ड इरविन। दो प्रोविजंस हो गई। थर्ड लिसन, थर्ड में इन्होंने कहा कि कांग्रेस जो है ना, गांधी जी की कुछ डिमांड्स हैं, गांधी जी की डिमांड्स को पूरा किया जाए, अगर डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो कांग्रेस वुड लॉन्च सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। गांधी जी की डिमांड्स पूरी करो, नहीं तो कांग्रेस क्या लॉन्च करेगी, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। थ्री प्रोविजंस। फोर्थ में इन्होंने कहा, फर्स्ट आपने कहा, इन्होंने कहा कि आप क्या करो 26 जनवरी वाली। सेकंड इन्होंने क्या बोली, इन्होंने कहा कि अगर गांधी जी की डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो वो क्या लॉन्च कर देंगे, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। थर्ड इन्होंने कहा कि पूर्ण स्वराज चाहिए, आजादी, कंप्लीट इंडिपेंडेंस फॉर द फर्स्ट टाइम। अब जाके यहाँ पे कांग्रेस ने मांगा कंप्लीट इंडिपेंडेंस, पूर्ण स्वराज। अब कांग्रेस ने कंप्लीट इंडिपेंडेंस मांगी, पहले तो सिर्फ स्वराज मांग रहे थे, अब उन्होंने पूर्ण स्वराज मांगा। तो फोर प्रोविजंस आई थिंक क्लियर। फर्स्ट है 26 जनवरी वाली, सेकंड आप कह सकते हो कि पूर्ण स्वराज मांगा 26, उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने कहा कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस मांगी 26 जनवरी को, उन्होंने कहा कि हमें आजादी चाहिए। थर्ड उन्होंने कहा कि बाइकॉट करेंगे, किसका बाइकॉट करेंगे, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस डिक्लेयर्ड बाय लॉर्ड इरविन। फोर्थ में उन्होंने कहा, आप आगे पीछे कर सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रोविजंस आगे पीछे हो सकती हैं। फोर्थ उनकी प्रोविजन थी कि अगर गांधी जी की डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो कांग्रेस वुड लॉन्च सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। तो आई थिंक फोर प्रोविजंस आर क्लियर। कब ये सेशन हुआ, दिसंबर 1929 में, अंडर द लीडरशिप ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू। दिस सेशन हैड फोर प्रोविजंस। पंडित नेहरू ने यहाँ पे प्लेज ली थी, कौन सी प्लेज थी, 26 जनवरी 1930 को क्या सेलिब्रेट करेंगे, इंडिपेंडेंस डे। फर्स्ट टाइम कांग्रेस ने क्या मांगा, पूर्ण स्वराज, पहले वो सिर्फ स्वराज मांग रहे थे, अब क्या मांगा, पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, के हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए। नेक्स्ट फिर उन्होंने कहा कि गांधी जी की डिमांड्स को पूरा किया जाए, अगर नहीं करोगे तो कांग्रेस वुड लॉन्च सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अंडर द लीडरशिप ऑफ महात्मा गांधी। फिर उन्होंने कहा कि जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लॉर्ड इरविन ने डिक्लेयर किया है ना, उसका हम बायकॉट करेंगे, हम उसको अटेंड नहीं करेंगे। तो दीज वर द फोर प्रोविजंस ऑफ द लाहौर सेशन। तो यू हैव टू लर्न अप टिल हियर, लाहौर सेशन तक आज आप लर्न